business asset disposal relief, which was previously called the entrepreneur relief, is available jab individual disposing of the business or part of the business. So condition ye hai ki ye relief us waqt milega jab ek individual pura business bech de ya part of the business bech de. It cover first 1 million of the qualifying gain. But limit hai wo gain 1 million ki limit hai. 1 million tak ka jo gain hoga, jo qualifying hoga, uska rate 10% ho jayega. To BADR jo na ek relief aisa hai jisme gain exempt nahi hota, rather than it relates to the rate. Normally rate hamare paas 10%, 18%, 28% hota hai, 20% hota hai, lekin agar gain qualify hoga to up to 1 million rate is 10%. Qualifying business disposal ke andar the whole or substantial part of business carried on by individual either alone as a sole trader or in partnership, number one. Number two, assets of the individual or partnership business that has now seized. Iska matlab hai ek individual asset ke upar normally ye BADR nahi milega, lekin agar ek business seize ho chuka hai aur uske ab aap individual asset bech rahe hain to uske upar bhi ye milta hai. Number three, which is very important, shares ke disposal par. Shares ke disposal par milega provided that shares individual personal trading company ke hon aur individual jo hai wo employee of the company ho, chahe part time or full time, dono conditions meet honi zaruri hai. To personal trading company ke jo shares hain usme hame dekhna padega ki wo condition meet ho rahi hai nahi. The asset must be owned prior to 1 year of disposal. To ownership ki ek time limit hai. Relief is not available on investment. Individual asset of the business seized, disposal must take place within 3 years of cessation. और अगर disposal of shares की बात होती है तो 5% shares अगर उसके पास होते हैं कम से कम तो वह personal trading company count होगी और उसका employee भी होना जरूरी है. रिलीफ की क्लेम करने की डेट विद इन 12 months ऑफ द 31st January फॉलोइंग द एंड ऑफ द ईयर इन विच डिस्पोजल इज मेड. सो 2021 के लिए जो विद इन 31st January होगा वो होगा 2023. अच्छा, जब हम ये अप्लाई करने जाएंगे तो हमारे पास ऐसा हो सकता है कि दो तरह के गेन हो, एक एलिजिबल फॉर BADR हो और एक एलिजिबल फॉर BADR ना हो. तो हमें देखना है कि हम टैक्स रेट किसके ऊपर चार्ज करेंगे, एनुअल एग्जेम्पशन किसके ऊपर चार्ज करेंगे. तो दी एनुअल एग्जेम्पशन एंड कैपिटल लॉसेस शुड हाउएवर बी डिडक्टेड फर्स्टली फ्रॉम गेन दैट डू नॉट क्वालिफाई फॉर BADR एज दे आर टैक्स्ड एट हायर रेट. तो अगर आपके पास गेन दो तरह के हैं, एलिजिबल भी हैं और नॉट एलिजिबल भी हैं, तो आप कोशिश करेंगे कि नॉट एलिजिबल के अगेंस्ट एनुअल एग्जेम्पशन और वो चीज़ें डिडक्ट की जाए. द ईजिएस्ट अप्रोच इन डीलिंग विद क्वेश्चन दैट इंक्लूड्स गेन क्वालिफाइंग फॉर BADR, नाउ दिस इज BADR एंड गेन डू नॉट क्वालिफाई फॉर BADR इज टू बी कीप सेपरेट. क्वालिफाइंग ऑनरशिप पीरियड की कंडीशन है, डिस्पोजल ऑफ बिजनेस हो रहा है तो 2 years प्रायर टू डिस्पोजल ऑनरशिप होनी चाहिए, पर्सनल ट्रेडिंग कंपनी कम से कम 2 साल पहले होनी चाहिए, डिस्पोजल मस्ट टेक प्लेस विद इन 3 years ऑफ सेसेशन एंड बिजनेस मस्ट बी कैरिड ऑन 2 years बिफोर. 2 साल की कंडीशन है, 2 साल की कंडीशन हमें जहन में रखनी है कि 2 साल की लिमिट है डिस्पोजल ऑफ बिजनेस के लिए भी, सेसेशन के लिए भी और शेयर्स होल्डिंग के लिए भी. So in the tax year 2021, K sold her trading business which she set up in 2008 and realized the following gain and losses. तो उसे फैक्ट्री के ऊपर इतना गेन हुआ, गुडविल के ऊपर इतना गेन हुआ, वेयर हाउस के ऊपर इतना गेन हुआ, कमर्शियल इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के ऊपर इतना गेन हुआ जिसे हम एलिजिबल कंसिडर नहीं करते. के ऑल्सो सोल्ड हर शेयर्स इन अनकोटेड ट्रेडिंग कंपनी एंड रियलाइज द गेन ऑफ 400,000. शी ओन 25% ऑफ द शेयर्स which she purchased 10 years ago and she has worked for the company on a part-time basis for the last 3 years. So condition has been satisfied. This is also eligible for BA
DR relief. K has not made any other capital disposal during the tax year, but she has capital losses brought forward. She has never claimed any BADR. तो पूरी लिमिट हमारे पास अवेलेबल है. याद रहे BADR की जो लिमिट है ना वो लाइफ टाइम लिमिट है. अगर आपने ऑलरेडी 1 million में से सपोज 500,000 यूटिलाइज कर लिए तो रिमेनिंग 500,000 ही यूटिलाइज हो सकते हैं. सोर्स ऑफ इनकम इज अ ट्रेडिंग प्रॉफिट. और ये भी ध्यान में रखें कि BADR जो है ना वो आपकी बेसिक बैंड की लिमिट को कवर कर लेता है. तो अगर ट्रेडिंग प्रॉफिट ना भी हो तो हम ये एज्यूम करेंगे बेसिक बैंड जो है वो यूटिलाइज हो चुका. कैलकुलेट कैपिटल गेन टैक्स पेबल फॉर द टैक्स ईयर 2021. अब यहाँ पर हमारे पास दो तरह के गेन हैं. एक क्वालिफाइंग फॉर BADR है और एक नॉट क्वालिफाइंग फॉर BADR है. तो उसको हम सेपरेट आउट कर लेते हैं. गेन एलिजिबल फॉर BADR, नॉट एलिजिबल फॉर BADR. तो सबसे पहले हमारे पास आ गई फैक्ट्री. फैक्ट्री एलिजिबल है 2,75,000. गुडविल एलिजिबल है 3,30,000. वेयर हाउस के ऊपर लॉस है 100,000. इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी ये एलिजिबल नहीं है क्योंकि बिजनेस एसेट नहीं है. 200,300. तो हमारे पास जो एलिजिबल है वो आ गए 505,000. शेयर्स एलिजिबल हैं और शेयर्स के ऊपर जो गेन आया है वो आया है 400,000 का. तो ये भी हम एलिजिबल में लिख देते हैं. यहाँ से हमें टोटल एलिजिबिलिटी और नॉट एलिजिबिलिटी का पता लगता है. 905,000 एंड 200,300. ये टोटल गेन आ गया. अब एनुअल एग्जेम्पशन और कैपिटल लॉसेस ब्रॉड फॉरवर्ड की बात है. तो हम एनुअल एग्जेम्पशन हमें बेनिफिशियल वे ये है कि हम एनुअल एग्जेम्पशन नॉट एलिजिबल में से माइनस कर देते हैं और लॉस ब्रॉड फॉरवर्ड जो है वो भी नॉट एलिजिबल में से माइनस कर देते हैं. सो एज ए रिजल्ट हमारे पास टैक्सेबल गेन आ गया 905,000 और दूसरा टैक्सेबल गेन हमारे पास आ गया 180,200. ये हमारे पास टैक्सेबल गेन आ गया. अब कैपिटल गेन टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट की जाएगी. तो पहले हम BADR पे कैलकुलेट करते हैं. तो जब BADR पे कैलकुलेट करेंगे तो बेसिक बैंड हमारा यूटिलाइज हो जाएगा और अप टू 1 million रेट कितना होता है 10%. तो ये 10% 905,000. अब बैंड यूटिलाइज हो गया तो जो नॉट एलिजिबल है वो हायर रेट पर आएगा. अगर प्रॉपर्टी होती तो 28% के ऊपर आता. तो ये प्रॉपर्टी है, ये नॉर्मल है हमारे पास इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी. तो इट्स हायर साइट. सो इट्स 180,200 और रेट हो गया 20%. दैट इज 36,040 और टोटल टैक्स पेबल हो गया 126,540. Another example,
ल्यूका डिस्पोज्ड ऑफ बिजनेस इज नवंबर 2020 रियलाइजिंग अ नेट चार्जेबल गेन, यानी कि गेन माइनस लॉसेस 6,60,000. ही हैड स्टार्टेड द बिजनेस इन जनवरी 2012 एंड हैज यूज्ड ऑल द चार्जेबल एसेट फॉर बिजनेस थ्रू आउट द पीरियड ऑफ ऑनरशिप. ही हैज प्रीवियसली क्लेम्ड BADR फॉर क्वालिफाइंग गेन ऑफ 400,000. इसका मतलब है लिमिट अब बाकी जो आपकी बच गई वो 1,000,000 माइनस 400, सो आपकी रिमेनिंग लिमिट जो है वो 600,000. ही ऑल्सो डिस्पोज ऑफ अ हॉलीडे होम इन फेब 2021 रियलाइजिंग अ गेन ऑफ 21,200. द होम हैड नेवर बीन यूज्ड एज इज मेन रेजिडेंस. तो ये हॉलीडे होम आ गया उसका और टैक्सेबल इनकम उसकी ऑलरेडी 40,000 की थी. कैलकुलेट कैपिटल गेन टैक्स पेबल फॉर 2021. तो उसने एक हॉलीडे होम बेचा है, तो हॉलीडे होम जो इंडिविजुअल एसेट है तो इंडिविजुअल एसेट तो एलिजिबल नहीं होगा सेल ऑफ हॉलीडे होम, लेकिन जो उसका बिजनेस है, जो उसने बिजनेस बेचा है अपना, उस बिजनेस के ऊपर 6,60,000 रियलाइज हुआ है. हॉलीडे होम जो उसने बेचा है 21,200 रियलाइज हुआ है. तो हम इसी तरह से एलिजिबल नॉट एलिजिबल का कॉलम बना लेते हैं. तो हॉलीडे होम नॉट एलिजिबल में आ जाएगा और बिजनेस जो उसने बेचा है वो एलिजिबल में आ जाएगा 6,60,000. 660 एंड 21,200. अब इसमें से एनुअल एग्जेम्पशन माइनस होगी तो हम नॉट एलिजिबल में से माइनस करते हैं. इसके बाद उसमें से हमारे पास कोई लॉसेस तो है नहीं, तो ये 8,900 हो जाएगा और ये फिगर आ जाएगी 6,60,000. ये टैक्सेबल गेन आ गया. लेकिन हमारी जो लिमिट बची हुई थी, लिमिट सिर्फ 600,000 की थी. इसका मतलब है बाकी जो 60,000 होगा वो नॉर्मल तरीके से उसके ऊपर टैक्स लगाया जाएगा, लिमिट से बाहर आ रहा है. तो पहले क्वालिफाइंग गेन के ऊपर बात करते हैं, उसके बाद नॉट क्वालिफाइंग के ऊपर बात करते हैं. तो क्वालिफाइंग गेन हमारे पास जो आएगा 600,000, जो रिमेनिंग बचा हुआ था वो 10% पर आया, लिमिट पूरी हो गई. उसके बाद क्वालिफाइंग गेन का जो रिमेनिंग पार्ट है 60,000, अब वो हायर रेट के ऊपर जाएगा 20% ऊपर, दैट इज 12,000, क्योंकि लिमिट पूरी हो चुकी है. और नॉट क्वालिफाइंग, अब ये एक प्रॉपर्टी है, हॉलीडे होम इज अ प्रॉपर्टी और ये रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी 28% के हिसाब से जाएगी. नॉट क्वालिफाइंग 8,900 रेट हो गया, डबल हायर वाला लेकिन 28%, 2,492. एंड इन दिस वे हमारा टैक्स पेबल आ जाएगा 74,492. हमें जो मेन ख्याल रखना है वो उसकी कंडीशंस याद करनी है, टाइम लिमिट याद रखनी है और हाउ टू अप्लाई, कि अगर ये फॉर एग्जांपल आता है तो एलिजिबल पे कैसे अप्लाई होगा और नॉट एलिजिबल पे कैसे अप्लाई होगा.